नमस्कार दर्शक मित्रों, द न्यूज में आपका स्वागत है। समाचारों की शुरुआत करने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर। वलसाड़ एसओजी पुलिस की टीम ने कपराड़ा क्षेत्र में से 5.50 लाख रुपए के डुप्लीकेट नोट का किया पर्दाफाश, 3 आरोपियों को लिया हिरासत में। दादरा नगर हवेली के डोकमडी सिलवासा 4 रस्ते पर निजी कंपनी की बस पलट जाते 15 कामदार हुए थे घायल। उमरगांव के नारगोल समंदर तट पर फिर से एक बार देखी गई ऑयल की चद्दर। नारगोल ग्राम पंचायत द्वारा जेसीबी मशीन के जरिए तटीय विस्तार में फैली हुई ऑयल की चद्दर को हटाने का किया गया काम। अब समाचार विस्तार से। वलसाड़ जिले के आदिवासी क्षेत्रों में नासिक से फर्जी नोटों को पहुंचाने के कौभाड़ में एक बार फिर से एसओजी की टीम ने किया पर्दाफाश। 5.50 लाख की 500 रुपए की फर्जी नोटों को पकड़ा, 3 आरोपियों को किया गया गिरफ्तार। नासिक से वलसाड़ जिला के कपराड़ा तहसील के आदिवासी क्षेत्र में फर्जी नोटों को लाकर भारत के अर्थतंत्र को नुकसान पहुंचाने का षड्यंत्र नासिक से चल रहा होने की जानकारी वलसाड़ एसओजी की टीम को मिली थी। उसी के आधार पर वलसाड़ एसपी डॉ. राजदीप सिंह झाला, एसओजी पीआई सीबी चौधरी, वलसाड़ एसओजी के पीएसआई एलजी राठौड़ और उनकी टीम ने जानकारी वाली जगह को ट्रैप करके जानकारी वाले शख्स आते ही एसओजी की टीम ने 5.50 लाख की राशि वाली 500 की नोटों के जत्थे के साथ पकड़ लिया था। और वलसाड़ एसओजी के पीएसआई एलजी राठौड़ और उनकी टीम ने 3 युवाओं को पकड़ लिया था। इस कौभाड़ का मुख्य आरोपी एक शख्स को वांटेड घोषित किया है। पुलिस ने कपराड़ा के 2 युवक और नासिक के 1 युवक मिलाकर 3 युवकों को पकड़ लिया, जबकि नासिक में रहने वाले मास्टरमाइंड को वांटेड घोषित कर नानापोंडा पुलिस थाने में गुना दर्ज कर आगे की जांच शुरू की है। आप શ્રીના ધ્યાનમાં હોય તો આ બીજી વાર આવું મોટું રેકેટ ઝડપાયું છે। અગાઉ પણ આ વિસ્તારમાંથી ઝડપાયું છે। સામાન્ય રીતે નાસિક વિસ્તારમાં નોટોની પ્રિન્ટિંગ કરી અથવા તો ઝેરોક્સ કરી, કલર ઝેરોક્સ કરી અને વારંવાર ટ્રાઇબલ વિસ્તારમાં વેચવા આવવાની હકીકત ધ્યાનમાં આવતી હોય છે। જેના આધારે વલસાડ જિલ્લા એસઓબીના ઇન્ચાર્જ પીઆઈ સીબી ચૌધરી અને એમની ટીમે અને એએસપી સ્કવોડના કર્મચારીને બાતમી પ્રાપ્ત થયેલ, જેના આધારે આ ઓપરેશન હાથ ધરેલ, જેમાં 3 ઇસમોની ધરપકડ કરવામાં આવેલી છે। આ લોકો પાસે 5 લાખથી વધારે રકમની ચલણી નોટો પ્રાપ્ત થઈ છે। નોટો પ્રાથમિક તબક્કે જોતા એવું જણાય છે કે ઝેરોક્સ ટાઈપની, કલર ઝેરોક્સ ટાઈપની નોટ છે, હાઈ ક્વોલિટી નોટ નથી। પરંતુ આવા વિસ્તારોમાં આવી નોટો ઘુસાડી અને નાના મોટા વ્યાપારમાં વાપરી લેવાનું આ એક કૃત્ય ધ્યાનમાં આવેલ છે, જેમાં 3 ઇસમો પકડાયેલ છે। 3 પૈકીના 2 ઇસમો વલસાડ જિલ્લાના છે। ઈશ્વરભાઈ રાબડા જે બામણવાડા ગામના છે, યુવરાજ વડવી જે નાસિકથી નોટો આપવા માટે આવેલો, અને મોહનજી વરઠા જે વાંગણ ફળિયું કપરાડાના વતની છે। મોહનજી વરઠા અગાઉ 2009માં લાકડા ચોરીમાં પણ પકડાઈ ચૂકેલો વ્યક્તિ છે। આમ કુલ 500ના દરની 1094 નોટો એટલે 5,47,000ની નોટો બરામદ થઈ છે। હાલમાં આગળની તપાસ નાનાપોંઢા પીએસઆઈ કરી રહ્યા છે અને આ નોટો જે વેચવા માટે આપેલી હતી, જે નોટો છાપવાનું કામ કરતો હતો, એ ઇસમનું નામ પણ મળવા પામેલ છે, જે બાબતે આગળ એસઓજી અને સ્થાનિક પોલીસ કામગીરી કરી રહેલ છે। કમ્પ્લીટલી અલગ નેટવર્ક છે, અગાઉનું જે નેટવર્ક પકડાયેલું એના આરોપી એના છાપવાના મુદ્દામાલ સહિત આપણે ધરપકડ કરવામાં આવેલી હતી। આ એક અન્ય જ નેટવર્ક છે, એ અજ્ઞાનતાનો લાભ લઈ શકે અને રિમોટ એરિયામાં હોય તો સામાન્ય રીતે ધ્યાન પર ન આવે એ પ્રકારે આ કામગીરી આ લોકો કરતા હોય છે। આ લોકોની જે ડીલ હતી એ 2.5 લાખની સામે 5 લાખ એટલે 50% ખોટી નોટો આપવા માટે ડીલ થયેલી હતી। 2 ઈસમો જે આ વિસ્તારમાં વચેટિયા તરીકે કામ કરી રહેલા હતા તેઓની પણ હાલમાં પૂછપરછ ચાલુ છે। તેઓની પણ ભૂમિકા જણાઈ આવે તેમની પણ અટક કરવામાં આવશે। એ પૂછપરછ ચાલુ છે, એક વખત કમ્પ્લીટ માહિતી મળે, અગાઉ નોટો ઘુસાડી હોય તો કોના દ્વારા ઘુસાડી છે એ બાબત ધ્યાન ઉપર આવે આપના સમક્ષ મૂકવામાં આવશે। સામાન્ય રીતે આ જે એમો છે એ બહુ સિમ્પલ છે અને અનઓર્ગેનાઇઝડ એમો છે, કે ઝેરોક્સ કાઢી નાખેલી નોટો, જેને સામાન્ય રીતે ચલણી નોટોમાં બિલકુલ સમજ નથી પડતી, એવા જ લોકો આ જાળમાં ફસાય, બાકી નોટો જોતા પ્રાથમિક તબક્કે જણાઈ આવે
कि आ नोटो खोटी छे। दादरा नगर हवेली के शुभ लक्ष्मी सिली में आई हुई कंपनी से कामदारों को भर कर जा रही बस के ड्राइवर ने शराब के नशे में धुत होकर डोक मड्डी में पड़े हुए बड़े बड़े खड्डों में तेज गति से बस को चलाते दुर्घटना घटित की थी। घटना में बस पलटी होते 15 जितने कामदारों को आई थी छोटी बड़ी चोटें। सिलवासा सिली में आई हुई कंपनी शुभ लक्ष्मी में से कामदारों को लाने ले जाने के लिए बसों की सुविधाएं प्रदान की गई हो, हर रोज की भांति गुरुवार को भी कंपनी की बस में रखे हुए ड्राइवर कंपनी से कामदारों को लेकर शाम को जा रहे थे। उस दौरान डोकमड्डी मार्ग पर पड़े हुए बड़े बड़े खड्डों में से तेज गति से बस को चलाते बस पलटी होती दुर्घटना घटित हुई थी। घटना में 20 से 25 कामदार सवार थे, जिनमें से 15 कामदारों को छोटी बड़ी चोटें आई थी, जिन्हें तुरंत अस्पताल में उपचार के लिए ले जाया गया था। जो कि इस दुर्घटना में बस के चालक ने शराब के नशे में धुत होकर बस चलाकर दुर्घटना घटित करती पुलिस तुरंत ही जानकारी पाकर घटनास्थल पर पहुंची थी और ड्राइवर के खिलाफ IPC की धारा 279, 337, 338 मोटर व्हीकल एक्ट की धारा 177, 184, 185 अंतर्गत गुना दर्ज कर फिलहाल तो आगे की जांच पुलिस ने शुरू की है। उमरगांव तहसील के नारगोल गांव के समंदर तट पर फिलहाल हर साल की भांति इस बार भी बड़े पैमाने पर फैला ऑयल जैसा चिकनाई वाला पदार्थ समंदर जीव सृष्टि पर खतरा मंडरा रहा हो, इस समस्या को लेकर प्रशासन द्वारा जांच करने की उठी लोकावास। वलसाड़ जिले के उमरगांव तहसील के नारगोल गांव के समंदर तट पर हर साल की भांति इस साल भी बड़ी मात्रा में ऑयल जैसा चिकनाई वाला पदार्थ की विशाल चद्दर फैल गई है। हर साल बारिश के मौसम में समंदर में से प्लास्टिक का कचरा बाहर आने से अब ऑयल जैसा पदार्थ बाहर आते ही लोगों में काफी चर्चाएं उठ रही है। ऑयल जैसा पदार्थ तट पर आया हो समंदर की जीव सृष्टि पर खतरा मंडरा रहा है। नारगोल ग्राम पंचायत द्वारा फिलहाल तो JCB की सहायता से ऑयल जैसे पदार्थ के चद्दर को हटाने की जुम्बेश चलाई जा रही है। हर साल इस प्रकार का पदार्थ यहाँ तट पर फैल जाता है, वो कुछ नई बात नहीं है, पर बार बार ऐसे प्रदूषणों के चलते समंदर की जीव सृष्टि पर खतरा मंडरा रहा है, साथ ही जल प्रदूषण भी बढ़ रहा हो, इस बारे में सही जाँच प्रशासन द्वारा की जाए, ऐसी आसपास के लोगों में आवाज उठ रही है। नारगोल दरिया किनारे छेल्ला 2-3 दिवस थी ऑइल वेस्ट आवी रह्यु छे अने दरिया किनारे समग्र दरिया किनारे काळी चादर जेवू पथराई रह्यु छे। हुं ग्राम पंचायत द्वारा अमे लोकोने नुकसान न थाय, स्वास्थ्य पर कोई नुकसान न थाय ए माटे JCB मशीन द्वारा अने कामदारो द्वारा दरियाई सफाई करावी रह्या छे। उमरगांव तहसील के धार में दिन के उजाले में 18 साल की कॉलेजियन युवती की हत्या करने के केस में पुलिस ने 2 नाबालिग आरोपियों को लिया अपने कब्जे में। फिलहाल पुलिस ने फरार आरोपी को पकड़ने के लिए चक्र गतिमान किए। वलसाड़ जिले के उमरगांव तहसील के दहाड़ गांव में गुरुवार को दिल को दहला देने वाली एक घटना घटित हुई थी, जिसमें एक 18 साल की कॉलेजियन युवती को दिन के उजाले में मार्ग पर रोककर चाकू से वार कर 3 युवकों ने हत्या की थी। उमरगांव के चित्रकूट में रहने वाली 18 साल की हेमा यादव महाराष्ट्र के बोर्डी में आई हुई जूनियर कॉलेज में पढ़ाई करती थी और 20 दिन पहले ही पिता ने एक्टिवा बाइक दिलवाई थी, जो गुरुवार को ट्यूशन जाने के लिए निकली थी और अपने दोस्त के घर पर बुक्स लेने के लिए दहाड़ गई थी। उस दौरान मार्ग में एक तरफा प्यार को लेकर अपने साथी दोस्तों के साथ मिलकर आए हुए 3 युवकों ने सीने और पेट के बल चाकू से वार कर हेमा की हत्या की थी। घटना के चलते उमरगांव पुलिस तुरंत ही घटनास्थल पर पहुंची थी, जो कि इस केस में हत्या का भोग बनने वाली हेमा यादव का परिवार आरोपी पंकज पासवान की हरकत से वाकिफ होने के बावजूद भी पुलिस शिकायत नहीं की थी, पर फिलहाल तो पुलिस ने इस हत्या के केस को लेकर 2 नाबालिग आरोपियों को पकड़कर फरार हुए आरोपी पंकज पासवान को पकड़ने के लिए चक्र गतिमान किए हैं। गई काल रोज उमरगांव पुलिस स्टेशन नी बाजू में उमरगांव नी बाजू में नानी दहाड़ करीने गाम आवेलू छे, त्यां 18 वर्षनी युवती जेनु नाम हेमाबेन यादव हतु, ए युवती पोते ट्यूशन क्लासीस थी परत थई रह्या हता। ए दरमियान 3 ईसमोए एमना ऊपर प्राणघातक हुमलो कर्यो अने जेमा तेमनी मृत्युनी जिन जे बाबते हत्यानो गुनो दाखल करवामां आवेल छे। आ गुनामां कायदाना संघर्षमां आवेला 2 किशोरने
वलसाड जिला पुलिस एसओजी एलसीबी और स्थानिक पुलिस कॉर्डन करी अटक तात्कालिक करी लेवामां आवी हती। मुख्य आरोपी जे पंकज पासवान छे एनी धरपकड़ करवा माटे चक्रो गतिमान करेला छे अने हाल तेमनी तपास चाली रही छे। आ बाबतनी कोई हजी सुधी एमना परिवार तरफथी क्यारे पुलिस ने फरियाद करवामां नथी आवेली, परंतु फरियादमां मरण जनरना पिताना जणाव्या मुजब पहेला मित्रतापूर्ण संबंधो हता अने बंने पाड़ोशमां रहेता होय, छेल्ला एक दोढ महिनाथी बोलवानुं बंध करेलुं, जे बाबते आरोपीए मनदुख राखी अने पोताना मित्रों साथे मळी अने आ कृत्य करेल छे। खूब जनूनपूर्वक पेटना भागे, पगना भागे, गळामां अने खभाना भागे छरीना घा मारेला छे। आरोપીનો કોઈ ગુનાહિત ઇતિહાસ હજી સુધી ધ્યાનમાં નથી આવેલ અને જે બે કાયદાના સંઘર્ષમાં આવેલ કિશોર છે એમનો કોઈ ગુનાહિત ઇતિહાસ નથી। એ બંને પૈકીના એક વ્યક્તિએ યુવતીને પકડી રાખી હતી અને બીજાએ છરીના ઘા માર્યા હતા અને જેણે પકડી રાખી હતી એણે પણ પાછળથી છરી વડે હુમલો કરેલો છે। સિલ્વા સામે માર્ગ ચોડાઈ કો લેકર તોડી ગઈ ડિવાઈડરો કે ચલતે હર રોજ શોર્ટકટ કે ચક્કર મે દુર્ઘટનાએ ઘટી તો હોતી રહેતી હો ફિર સે એક બાર एक ऑल्टो कार फंसी थी। सिलवासा मुख्य मार्ग पर जिम्मेवार विभाग द्वारा डिवाइडर को तोड़ा गया हो, जिसकी वजह से शॉर्टकट के रास्ते का चयन करने के चक्कर में आए दिन दुर्घटनाओं में बढ़ोतरी हो रही है, साथ ही दूसरे वाहनों और राहदारियों के लिए मुश्किलियां खड़ी हो रही है। तो फिर से एक बार ड्रीमलैंड मेडिकल स्टोर के सामने शॉर्टकट में दूसरी ओर जाने के चक्कर में एक ऑल्टो कार फंस गई थी। लोगों ने कार को धक्का देकर काफी मशक्कत के बाद बाहर निकाला था। तो हर रोज ऐसी घटनाएं घटित हो रही हो, ट्रैफिक पुलिस और पीडब्ल्यूडी विभाग द्वारा भी कोई कार्यवाही नहीं होने की आवाज लोगों में उठ रही है, जो कि पहले मार्ग चौड़ाई को लेकर डिवाइडरों को तोड़ने के बाद अब इस कामगिरी को राम भरोसे छोड़ा गया हो, अब कामगिरी की जाए ऐसी लोग आवाज जोरों से उठ रही है। फंस रही है, देखियो आइए सलवार की दुर्दशा क्या है। अच्छा, उपवास सुखी है, उपवास सुखी बन रहा भाई, शासन का है, यहाँ सब लोग को दुर्दशा कह रहे हैं, गाड़ी वाले से क्या दशा है उसका। पाटी तहसील के उमरसाड़ी की JVBS हाई स्कूल में तहसील कक्षा का 73वां वन महोत्सव राज्य के वित्त मंत्री कनुभाई देसाई के हाथों मनाया गया। पाडी तहसील के उमरसाड़ी JVBS हाई स्कूल में 73वें पाडी तहसील वन महोत्सव का आयोजन किया गया था। राज्य के वित्त मंत्री कनुभाई देसाई के हाथों इसका उद्घाटन किया गया। इस अवसर पर मंत्री श्री और महानुभावों ने इस अवसर पर हाई स्कूल के परिसर में पौधारोपण का कार्यक्रम भी आयोजित किया था। साथ ही पाडी तहसील पंचायत के प्रमुख मित्तलबेन पटेल, जिला पंचायत सदस्य मुकेश भाई पटेल, दिव्याबेन पटेल, तहसील संगठन प्रमुख महेश भाई देसाई आदि उपस्थित रहे थे। इस अवसर पर सामाजिक वनीकरण विभाग के मददनीश वन संरक्षक जीनलबेन भट्ट ने जिले में पौधारोपण की कामगिरी के बारे में माहिती दी थी। तो वित्त मंत्री कनुभाई देसाई ने समग्र जीव सृष्टि के लिए पर्यावरण महत्व का परिबल है और ज्यादा से ज्यादा पौधारोपण करने के लिए बताया था। कार्यक्रम में पार्टी के प्रांत अधिकारी DJ वसावा, हाई स्कूल के प्रिंसिपल विजय भाई पटेल, स्कूल के परिवार के शिक्षक गण और वन विभाग के कर्मचारी गण और छात्र बड़ी संख्या में उपस्थित रहे थे। खास करीने समग्र जीवन सृष्टि माटे पर्यावरण एक अगत्यनो परिबळ छे अने पर्यावरणनी जाळवणी माटे वर्षोथी प्रयत्न करवामां आवे छे। खास करीने आपणा गुजरातना जनता पुत्र કનૈયાલાલ માણેકલાલ મુનશીએ સૌ પ્રથમ વાર 1950માં વન મહોત્સવની શરૂઆત કરી અને ત્યારથી વન મહોત્સવ મોટે ભાગે રાજ્યના પાટનગર ખાતે જ સમેટી લેવામાં આવતો હતો, પણ જ્યારથી આપણા દેશના વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ ગુજરાતના મુખ્યમંત્રી બન્યા ત્યારથી દરેકે દરેક વિસ્તારમાં જઈને વન મહોત્સવની ઉજવણી કરવાનો અને જે તે વિસ્તારની મહત્વતા જોઈને ત્યાં એક સમસ્ત રીતે જુદા પ્રકારનું વન બનાવવાનું પણ એમણે જે એક આહવાન કર્યું છે, અત્યાર સુધીમાં 22 આવા
સુંદર વનો તૈયાર થયા છે. એમાં આપણા કપરાડા ખાતે પણ એક આંબાનું વન જુદી જુદી વેરાયટીઓ સાથે આપણા તત્કાલીન મુખ્યમંત્રી આનંદીબેને અર્પણ કર્યું હતું. નવસારી ખાતે પણ માતા સીતાની યાદમાં જાનકી વન એક સુંદર સ્થળ થયું છે. આવા અનેક વિસ્તારોમાં જઈને જ્યારે વન મહોત્સવની ઉજવણી કરવામાં આવે ત્યારે આજે ઉંબરસાડી ખાતે સૌ પ્રથમવાર આ મહોત્સવ ઉજવાઈ રહ્યો છે ત્યારે ઉંબરસાડીના સૌ નાગરિકોને હું અભિનંદન આપું છું. અને સિલવાસા પોલીસ દ્વારા 26 થી 30 અગસ્ત તક માર્ગ સેફ્ટી એન્ફોર્સમેન્ટ કેમ્પેન કા આયોજન ક્યા ગયા હો. પહેલે દિન પોલીસ દ્વારા વાહન ચાલકો કો ગુલાબ કા ફૂલ દેકર ટ્રાફિક નિયમો કા પાલન કરને કી ગઈ તાકી. સિલવાસા પોલીસ દ્વારા વાહન ચાલકો કો ગુલાબ કા ફૂલ દેકર ટ્રાફિક કી નિયમો કા પાલન કરને કી તાકીદ કી હે. 26 થી 30 અગસ્ત તક સિલવાસા મે ચલને વાલે માર્ગ સેફ્ટી એન્ફોર્સમેન્ટ કેમ્પેન કે પહેલે દિન SP RP મીણા દ્વારા પોલીસ સ્ટાફ કે સાથ માર્ગ પર વાહન ચાલકો કો ગુલાબ કે ફૂલ કી ભેટ દેકર હેલ્મેટ પહેનો સીટ બેલ્ટ બાંધ કર નિયમબદ્ધ તરીકે સે આવાગમન કરને કી શીખ દી થી. જો કે DIGP દ્વારા ગુરુવાર કો માર્ગ સેફ્ટી એન્ફોર્સમેન્ટ કેમ્પેન કા ઉદઘાટન ક્યા ગયા થા. સોશિયલ મીડિયા મે વાહન જાંચ કી ઝુંબેશ શરૂ હોને કે મેસેજ મિલતે હી વાહન ચાલક સાવધાન દિખાઈ દીએ થે और वाहन चालक हेलमेट सीट बेल्ट के साथ नियमों के साथ मार्ग पर चलते हुए दिखाई दिए थे. और जिनको मालूमात न हो ऐसे वाहन चालकों को पुलिस ने गुलाब का फूल देकर प्रेम से समझाया था. आप सबने देखा होगा कि रविवार का एक्सीडेंट होता तो रोड लगती और एक्सीडेंट नहीं करना होता तो लेफ्ट भी हो जाती थी. इससे हमें बचना है. आप समझना चाहिए कि अगर आपकी लेफ्ट हो जाए आप सब जो है वो आपकी तरफ से समस्या होती है. आप पूरी फैमिली को दिक्कत हो और कई चीज़ों का ध्यान रखना है. प्रकृति की हमें दिन करके ऐसी गाड़ी नहीं चलाना है क्योंकि उसका एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे. आपकी भी जान खतरा में रहेगी दूसरे की भी जान खतरा में. तो आप सब लोग ये जो छोटे मोटे ऐसे नियम हैं बहुत ज़्यादा तो समझने की जरूरत नहीं है और ये 5-6 दिन चीज़ हैं उनको अच्छे से समझ लो और आप अपने परिवार को ये बताओ बाकी लोगों को भी लाइसेंस फ्री बनवा रखना तो लाइसेंस भी जाना ड्राइवर जो होता है वो आपकी गाड़ी चलाते हो मैडम क्या कह रहे हैं मैं काम करते हैं उसमें आप काम आपके हस्बैंड कहाँ हैं कहाँ काम करते हैं. पार्टी के कहार वार्ड में DJ के सुर ताल के साथ बड़े ही हर्षोल्लास के साथ गणेश प्रतिमा का किया गया आगमन. पार्डी कहारवाड़ में पिछले 50 सालों से ज्यादा से गणेश जी का स्थापन करके श्री गणेश कहारवाड़ मंडल गणेश महोत्सव को बड़ी ही हर्षोल्लास के साथ मनाता आया है. सालों से नगर की सबसे बड़ी गणेश जी की प्रतिमा की स्थापना करने का इतिहास है. पिछले कई सालों से युवाओं द्वारा इस मंडल का कार्यभार संभाला गया हो. इस मंडल की संगठन शक्ति की वजह से इस बार कुछ अनोखा और अलौकिक करने की महेच्छा रखकर सभी युवा अग्रणी एवं महिलाओं ने साथ में मिलकर जिस तरीके से गणेश जी का विसर्जन हर्षोल्लास से किया जाता है उसी तरीके से अद्भुत और अकल्पनीय तौर पर गणेश जी का भव्य आगमन करने का फैसला करके पिछले 6-7 सालों से भव्य तौर पर गणेश जी का आगमन और स्वागत किया जाता है. तो इस साल भी सबसे बड़ी विशाल गणेश जी की प्रतिमा मुंबई से मंगवा कर दमणी झापा से भव्याति भव्य आधुनिक डिजिटल आतशबाजी DJ नासिक ढोल लाइटिंग से सुसज्ज होकर बड़ी ही हर्षोल्लास के साथ हजारों भक्तजनों की उपस्थिति में बापा का स्वागत करके भव्य आगमन का महोत्सव मनाया गया था जिसको लेकर नगर में भक्तिमय माहौल देखा गया था.
आज आगमन भव्य आगमन करने रीजन ये है कि आप विसर्जन एक हर्षोल्लास करे तो छाला छ सात वर्ष विचार करो कि अपना ना छोकरा महिलाओं उत्साह एवं है कि आप विसर्जन जो उत्साह करिए तो आगमन भी आप एवं उत्साह करिए कि एक यादगिरी अपना रही ए पर्पज थी अमे आ आयोजन करें। बीजू के एक संगठन अमरा में एवं है कि संगठन थी ज अमरी शक्ति है ए शक्ति लीधे ज आज तमने एक भव्य आगमन जोवा मळे छे ए साकार थयुं छे। आज अमे एक इवेंटवाळा ने जेम के कोल फायरो सीस्टम छे अने एवी अवनवी जे टेक्नोलॉजी छे जे अमे लोको अमे खासे 25 वर्षथी अमे मुंबईथी गणपति लावीए छे तो एवा सराउंडिंगमां तमे जोवो के डिजिटल एवा इवेंट्सना घणा बधा प्रोग्राम थाय छे तो अमे लोकोए ए पोते अमारा छोकराओए मेहनत करीने ए बधुं वस्तुने मेनेज कर्युं छे अने ए मेनेजमेंटना लीधे अमे एक खासा एवा कोल फायरो सीस्टम छे कॉन्फर्टी सीस्टम छे पछी बलून सीस्टम छे ए बधुं घणुं बधुं अरेन्जमेंट कर्युं छे अने साकार कर्युं छे। पार्टी गामनो अमे आभार मानीए छे अने खास करीने अमारा मंडळनो नाना छोकराओथी लईने वडीलोथी लईने अमारा यंगस्टार जे अमारुं संगठन छे ए बधाएनो अमे उत्साहभरी थैंक यू करीए छे कि जेमणे आ एक उमंगथी अने उत्साहथी आमां भाग लीधो अने अमारुं जे भी प्रोग्राम छे एने सक्सेसफुली पूरुं कर्युं। दादरा नगर हवेली के डोक मंडी सिलवासा चार रस्ते पर निजी कंपनी की बस पलट जाते 15 कामदार बैठे गायल। उमरगांव के नारगोल समंदर तट पर फिर से एक बार देखी गई ऑयल की चद्दर। नारगोल ग्राम पंचायत द्वारा जेसीबी मशीन के जरिए तटीय विस्तार में फैली हुई ऑयल की चद्दर को हटाने का किया गया काम। तो ये थे अब तक के दमन न्यूज के समाचार। नए समाचार नई घटनाओं के साथ देखते रहिए दमन न्यूज।